आज हमारे पास ये स्कोडा रैपिड कार आई है। तो गाड़ी हमारे पास आई थी जनरल सर्विस के लिए। हमने कार का इंस्पेक्शन किया, कार का ट्रायल लिया, तो उसमें सस्पेंशन का नॉइज आया। खराब रास्तों पे गाड़ी ज़्यादा चल रही है तभी ये आवाज़ आ रहा है, प्लेन रास्ते पे इसका आवाज़ नहीं आ रहा है। तो डायग्नोज करने में हमें पता चला कि इसका जो सस्पेंशन है फ्रंट का वो वीक है एंड इसका स्टीयरिंग रैक में भी नॉइज़ है। तो मैं आपको पुराने पार्ट बताता हूँ। तो ये बॉल जॉइंट में देखो आप कितना प्ले है, इजीली ये मूव हो रहा है। टायरोड एंड इसमें भी प्ले है, ये भी हाथ से मूव हो रहा है जो कि नहीं होना चाहिए इतना मूव। एंड इसका टायरोड एंड और स्टीयरिंग का बॉल जॉइंट ये दोनों भी हमने रिप्लेस किए दोनों साइड के। एंड रैक को पूरा रिपेयर किया, सर्विस किया, और तभी ये रैक इंस्टॉल करने के लिए रेडी है। अभी आगे सस्पेंशन के दूसरे पार्ट जैसे कि लिंक रॉड हुआ, लोअर आर्म हुआ, ये सारी चीज़ें भी हम सबफ्रेम के साथ इंस्टॉल करेंगे एंड फाइनली कार के सबफ्रेम को ऊपर लिफ्ट करेंगे। एंड साथ साथ में हम कार के दोनों भी शॉक एब्जॉर्बर रिप्लेस करेंगे एंड गाड़ी हो जाएगी रेडी।